हेलो नमस्कार दोस्तों, माय नेम इज नील विजय वी इन्फो में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए लेके आ रहा हूँ एक नया वीडियो जो है LYF मोबाइल से रिलेटेड, जो है कि उसका डिस्प्ले में LED इशू आ रहा है, यानी कि पावर ऐसे से मसला है उसमें। तो किस तरह से सॉल्व किया जाता है हम देखेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये LYF का ये मोबाइल चालू है पूरा का पूरा, लेकिन उससे मसला ये है कि इसके डेली LCD में लाइट आ नहीं रही है। तो किस तरह से सॉल्व किया जाता है हम बताएंगे आपको। हाँ, ये देखिए दोस्तों, इसका LCD पूरा का पूरा चालू है, लेकिन इसमें लाइट आ नहीं रहा। हम्म, तो आपको एक जंपर रेडी करना है, तो बताएंगे हम। सबसे पहले निकाल लो। जंपर रेडी करने के बाद बताऊंगा। एक ही दोस्तों, इस तरह से जंपर दिया, है। पावर आईसी के बाजू में दो ब्राउन कैपेसिटर है। उसके पहला पहला जो है लेफ्ट साइड से पहला वाला, और राइट साइड से दूसरा वाला, उससे एक जंपर लगा के इस यहाँ से डालना होगा, क्योंकि यहाँ से डालेंगे तो शॉर्ट हो जाएगा। तो यहाँ से डालना होगा और आगे डिस्प्ले की पॉइंट में लगाना होगा। चलिए देखते हो, यहाँ से मैं डाल देता हूँ तब तक। देखिए दोस्तों, हमने निकाल लिया। तो हमें क्या करना होगा, ऐसे रख के लेफ्ट साइड से 1 2 3 और 4 नंबर की पिन को जंपर लगाना है। 4 नंबर की पिन को जंपर लगाना है। ठीक है दोस्तों, हमारा जंपर रेडी हो गया है। तो अभी चले फिर हम मोबाइल को अभी स्टार्ट करके देख लेते हैं। इसे प्लस को अभी प्लस लगाएंगे, तो इसका ग्राउंड टूट गया है, तो ग्राउंड किधर पे लगा देंगे, ऐसा कुछ नहीं। चलो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए
लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए कि आप तब तक मेरे को हिम्मत बढ़ेंगी और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और शेयर कीजिएगा। चलो फिर मिलते हैं अगले इस तरह के अच्छे वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। वीडियो अच्छी लगी हो तो फिर से वही कहूँगा।